देख के खाने का मन हो रहा है तो देख क्या रहे हो, जल्दी से 100 ग्राम चिकन ले लो। फिर थोड़ा सा नींबू निचोड़ के उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी, मिर्ची, दही, कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा चाट मसाला मिला के 1 घंटे के लिए छोड़ देंगे। फिर पैन में तेल गरम करके उसमें एक एक करके चिकन के पीसेस डाल देंगे। फिर गोल्डन ब्राउन होने तक उसे फ्राई करेंगे। फिर उसी तेल में चॉप्ड गार्लिक, कैप्सिकम, अनियन और ग्रीन चिली डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर डालेंगे उसमें केचप, सोया सॉस और शेजवान सॉस डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर कॉर्नफ्लावर को पानी में मिला के उसमें डाल देंगे। फिर अच्छे से मिला के उसमें नमक और थोड़े से चीनी के दाने डाल देंगे। फिर उसमें फ्राइड चिकन डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बनके तैयार है हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल चिली चिकन। आप इसे सर्व करके टेस्ट के मजे लो और जिंदगी के भी।